हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आइडियाज़ फॉर योर चैनल में। हमारे पास है डेल का G155530 लैपटॉप, G155530 लैपटॉप, जिसमें हम रैम को अपग्रेड करने वाले हैं। रैम को अपग्रेड करने के लिए हमने ऑर्डर किया है किंगस्टन टेक्नोलॉजी का 16 GB का रैम। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हम लैपटॉप में 16 GB के रैम को अपग्रेड कर सकते हैं या फिर इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहली चीज, इस रैम को इंस्टॉल करने के लिए हमें लैपटॉप को शट डाउन करना होगा। इस लैपटॉप में 16 GB का रैम ऑलरेडी अवेलेबल है। हम इसे अपग्रेड करके 32 GB रैम कर रहे हैं। तो चलिए पहले लैपटॉप को शट डाउन कर लेते हैं। शट डाउन होने के बाद हमें लैपटॉप के सभी स्क्रूज को अनस्क्रू करना होगा। सारे स्क्रू लैपटॉप्स के पीछे दिए गए हैं, जिसे हम एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से ओपन कर लेंगे वन बाय वन। सारे स्क्रूज अनस्क्रू होने के बाद साइड में थोड़ा सा गैप होता है, जिसे हम किसी ओपनिंग टूल की हेल्प से ओपन कर सकते हैं। लैपटॉप को ओपन करने के लिए हमें जल्दबाजी नहीं करनी है, नहीं तो इसके हिंजेस या फिर लॉक्स खराब हो सकते हैं या फिर टूट सकते हैं। सारा काम बहुत केयरफुली और आराम से करना होगा। इस वीडियो में आपको जो दिखाई दे रहा है, इसे लैपटॉप ओपनिंग टूल कहते हैं, जो कि आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। फाइनली हमारा लैपटॉप ओपन हो गया है। वैसे तो लैपटॉप हमने शट डाउन किया है, लेकिन हम फिर भी केयरफुली बैटरी के वायर को निकाल लेंगे। बैटरी वायर निकालने के बाद फिर जो हमने 16 GB का रैम परचेस किया है, उसे दिए गए स्लॉट में केयरफुली फिक्स कर लेना है। रैम फिक्स करने के बाद हमें बैटरी के वायर को केयरफुली वापस से वैसे के वैसे लगा लेना है, और फिर हम धीरे से लैपटॉप को टर्न करेंगे, क्योंकि लैपटॉप ओपन है और हमको इसे ऑन करके देखना है।
लैपटॉप ऑन होने में टाइम लग रहा है क्योंकि लैपटॉप न्यूली इंस्टॉल्ड रैम को डिटेक्ट कर रहा है। लैपटॉप ऑन होने पर एक नोटिफिकेशन पॉपअप होगा जो कि ये बताएगा कि रैम यहाँ पर चेंज हुआ है, तो हमें कंटिन्यू टू प्रेस करना होगा। लैपटॉप रिबूट होने पर एडिशनल मेमोरी को डिटेक्ट करेगा। रैम अपग्रेड हुआ है ये कंफर्म करने के लिए हम विंडोज में टास्क बार को राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर ऑप्शन को क्लिक करेंगे। टास्क मैनेजर विंडो में परफॉर्मेंस टैब को क्लिक करना है। सीपीयू ऑप्शन के नीचे मेमोरी ऑप्शन दिखाई देगा जिसे कि आपको क्लिक करना है। विंडो के राइट हैंड साइड में हमें 32 GB रैम इंस्टॉल हुआ है ये दिखाई देगा। उसके बाद हमें लैपटॉप को शट डाउन कर लेना है। लैपटॉप शट डाउन होने के बाद केयरफुली लैपटॉप को टर्न करके सारे स्क्रूज को हम वापस से लगा देंगे।
सारे स्क्रूज फिट होने के बाद हम एक बार लैपटॉप को रिस्टार्ट करके देख लेंगे। तो देखा हमने, इस तरह से हम इजीली 16 GB रैम को 32 GB में अपग्रेड कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में हम ये जो लैपटॉप है G155530, इसके फीचर्स, स्पेसिफिकेशन, प्राइस और रिव्यूज के बारे में बात करेंगे। तो स्टे कनेक्टेड, हैव अ नाइस डे।